Welcome back to my YouTube channel. You are watching Prashant Kumar. I hope you guys doing absolutely fine over there, and so am I. So it's been a long time since I have uploaded videos on YouTube because मेरा internal चल रहा था and I was seriously busy in that क्योंकि पढ़ाई बहुत ज़्यादा था और मैं YouTube वीडियोस पे ध्यान नहीं दे पा रहा था. कंटेंट नहीं समझ आ रहा था कि क्या बनाना है क्या नहीं बनाना क्योंकि मैं कंसंट्रेशन पूरी मेरी उस साइड थी. So apart from that, luckily I got a chance to buy something which can make my videos more amazing and beautiful, जिससे जिस वीडियो को देख के आप लोगों को मजा आने वाला. सो जैसा कि थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा कि मैं क्या दिखाने वाला हूँ. सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम we will proceed further to unbox that camera. So I got this into Flipkart, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे. This one. So I got it for 5,699. That is 5,700 around. And we will proceed to unbox it. देखते हैं क्या क्या इसके अंदर. So I got this label of Flipkart over the box. Let me just do it. And inside this box is a bill which is 5,699, 5,700 around. And inside this I got this. ये wrapped है. So this is the camera जिसके ऊपर एक पॉलीथीन का एक लेयर चढ़ा हुआ जिसको हम निकाल सकते हैं. सो दिस इज़ हाउ इट लुक लाइक. ये पैकिंग ऐसे मिलती है. नॉइज़ की तरफ से फ्लिपकार्ट ने मुझे ऐसी पैकिंग करके दी है. सो इसको अनबॉक्स करते हैं जल्दी से. सो दिस इज़ द पैकेट लुक लाइक्स. एंड यहाँ पे एक आपको हैंडल दे रखी है जिसके थ्रू आप इसको निकाल सकते हैं. ये डिटैचेबल है. एंड हियर इज़ द फिक्स्ड कैमरा noise. This looks like GoPro but ठीक है. अभी देखते हैं अंदर क्या क्या है. बॉक्स है इसके अंदर. हम सारी चीज़ें निकाल सकते हैं इसमें. सो देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स. सो और इसके अंदर ये मैनुअल है, यूज़र मैनुअल, जिसमें दे रखा है कि कैसे आप यूज़ कर सकते हैं इसको. सो इसको साइड रखते हैं, इसको भी साइड रखते हैं. दिस इज़ 3mm टेप जिसको आप कहीं भी आपको माउंट करना हो तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं. दिस इज़ अ बैंड्स. अगर आपको कहीं इसको बैंड के थ्रू अगर माउंट करना हो तो आप ये माउंट कर सकते हैं. दिस इज़ द स्क्रू टाइट करने के लिए. एंड दिस इज़ ऑल्सो द स्क्रू. टाइट कर सकते हैं आप इसको ऐसे फिक्स करके. ये स्क्रू है, ये होल्डर है जिसके थ्रू आप इसको आप होल्ड कर सकते हैं. ये इनबिल्ट क्वालिटी इसकी अच्छी है जिसको आप नॉइज़ प्ले वीलॉग को आप होल्ड कर सकते हैं. दिस इज़ द क्लीनर, लेंस क्लीनर क्लॉथ. सबसे अच्छा ये प्रोवाइड करते हैं जो कि माइक है, एक्सटर्नल माइक. इस रेंज के कैमरा में कोई भी कैमरा एक्सटर्नल माइक प्रोवाइड नहीं करता. सो दिस इज़ क्वाइट अट्रैक्टिव. एंड ये माउंट है जहाँ पे आप फिक्स कर सकते हैं इसको. कहीं भी आपको माउंट करना है, हेलमेट या फिर कहीं पे भी. ये दिस इज़ द होल्डर जिसको आप फिक्स करके यहाँ पे आप स्लाइड करोगे तो ये फिक्स हो जाता है. एंड दिस इज़ द USB चार्जर. 3 mm टेप. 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 3 mm टे
नॉर्मल है USB चार्जर। नाउ मूविंग टुवर्ड्स द कैमरा को काफ़ी अच्छे से पैकिंग कर रखा है इन्होंने। ये ऐसे लॉक करके इसको ऐसे करके। सो दिस इज़ द कैमरा नॉइस प्ले वीलॉग। और तो कुछ है नहीं। ये केस है, इसका वाटरप्रूफ केस है, जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये फिक्स्ड है यहाँ से, इसको आप निकाल सकते हैं बाद में। काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। ये सारी चीज़ फाइबर की है, लगती तो है वैसे रबर, लेकिन मैट फिनिशिंग दे रखा है तो रबर की लगती है, लेकिन ये सारे फाइबर का है। एंड यहाँ पे एक लेंस के ऊपर इन्होंने एक पॉलीथीन दे रखा है जिससे निकालना होगा मुझे। सो आई गॉट दिस पॉलीथीन आउट। एंड यहाँ पे बैटरी है यहाँ पे एक। ये बैटरी है जो कि 1050 mAh की बैटरी है। 1 आवर इसकी ड्यूरेबिलिटी है, जो कि काफ़ी कम है। आपको एक एक्सटर्नल बैटरी लेना होगा अगर आप बेटर सूट चाहते हैं। तो यहाँ पे एक होल्डर दे रखा है जिसके थ्रू आप निकाल सकते हैं बैटरी को। सो जल्दी से जल्दी मैं इसे स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे माइक्रो SD का स्लॉट दे रखा है, ये चार्जर का स्लॉट है। एंड दिस इज़ द आउटपुट जो कि आप कैमरा से या फिर किसी भी डिवाइस से आप कनेक्ट कर सकते हैं, इसका आउटपुट ले सकते हैं। दिस इज़ द माइक, एक्सटर्नल माइक स्लॉट। यहाँ पे 2 बटन दे रखे हैं ऑप्शन सेलेक्ट करने के लिए। ये ओके बटन है, ये मेन्यू बटन है जिसको आप लॉन्ग प्रेस करके आप ऑन कर सकते हैं। सो ऑन करते हैं इसको। यहाँ पे काफ़ी अच्छी ब्रांडिंग दे रखी है, नॉइस प्ले वीलॉग एडिशन। यहाँ पे साउंड भी होता है। एंड एज यू कैन सी कि वैसे तो मेरे पास अभी कोई ये नहीं है। दिस इज़ माइक्रो SD। मैं खरीदूँगा, उसके शॉर्ट्स मैं आपको बाद में लेके दिखाऊंगा कि शॉर्ट्स इससे कैसे आते हैं, क्या क्वालिटी है इसकी कैमरा की। अभी मेरे को ये डिलीवर हुआ है तो मैंने सोचा कि तुरंत आपको दिखाऊं और बताऊं कि काफ़ी बजट फ्रेंडली कैमरा है ये। ये तो है वीडियोस का। यहाँ पे आपको येलो दिख रहा हो, ये मैंने कैमरा से फिट कर दिया है। यहाँ पे ऐसे करके स्विच कर सकते हैं M बटन को प्रेस करके। दिस इज़ फ़ोटो के लिए भी आप कितना फ़ोटो का रिजोल्यूशन रखना चाहते हैं, टाइम लैप्स फ़ोटो बनाना चाहते हैं, बर्स्ट फ़ोटो है। ये 3 ऑप्शन आपको प्रोवाइडेड हैं इसमें। एंड अदर इज़ वॉल्यूम कितना रख सकते हैं इस कैमरा के अंदर। जो वॉल्यूम अगर आप सुन पा रहे हैं तो ये वॉल्यूम है। वाइट बैलेंस, ISO, इफ़ेक्ट, कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन, शार्पनेस, वॉल्यूम अगेन। एंड दिस इज़ फॉर सेटिंग लैंग्वेज। कार मोड ऑन रखना है तो ऑफ़ रखना है, ये कर सकते हैं। पावर कितने मिनट के बाद आपको ऑफ ऑन करना है, तो ये भी आपका फीचर है इसमें। डेट एंड टाइम, डेट फॉर्मेट, स्टैम्प। अगर आपको ये नॉइस प्ले वीलॉग का आपको स्टैम्प चाहिए वीडियो पे कि नहीं चाहिए, वो है। फ्रीक्वेंसी आप सेट कर सकते हैं, अपसाइड डाउन, स्क्रीन सेवर। सो these are for formats and this is for back. So yeah, and और कुछ तो नहीं है। दिस इज़ ऑफ करने के वक्त ये लोगो शो करता, ब्रांडिंग यहाँ पे। मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैंने रिव्यूज़ भी इसके काफ़ी अच्छे पढ़े हैं, देखे भी हैं रिव्यूज़ यूट्यूब वीडियोज़ पे। मुझे तो कैमरा ये काफ़ी प्यारा लगा है, काफ़ी हैंडलिंग है, इजी हैंडलिंग है। और इसके शॉट्स मैं आपको बाद में दिखाऊंगा क्योंकि मेरे पास SD कार्ड नहीं है, क्योंकि मुझे इसे माउंट भी करना होगा अपने हेलमेट पे, ताकि मैं आपको शॉट्स लेके दिखा पाऊँ इसके। शॉर्ट्स मैं आपको अगले वीडियोस में दिखाता हूँ। दिस इज़ द कैमरा विच आई गॉट फॉर माई सेल्फ, ताकि मैं आपको सूट्स दिखा सकूँ, अच्छे सूट दिखा सकूँ और फ्रीक्वेंटली मैं वीडियोस बना सकूँ, क्योंकि ऑलमोस्ट द टाइम मैं बाहर रहता हूँ, कॉलेजेस जाता हूँ। दिस इज़ द रीज़न आई हैव बॉट दिस।
सो आई बॉट दिस कैमरा ओनली बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम मैं बाहर रहता हूँ, कॉलेजेस में रहता हूँ, क्योंकि मैं हर जगह मेरे पास बजट नहीं था, क्योंकि मैं गोप्रो ही लेता, क्योंकि गोप्रो इज़ द बेस्ट इन एक्शन कैमरा, बट बजट नहीं था, उसकी वजह से मुझे ये लेना पड़ा। इसका उसका गोप्रो का अल्टरनेटिव है ये। आई डोंट नो वीडियो क्वालिटी कैसी आती है इस कैमरा की, वो तो मुझे कल पता चलेगा जब मैं इसको शूट करूँगा। मेरे पास SD कार्ड था नहीं, इसी वजह से मैं आपको फुटेज की नहीं दिखा पाया, लेकिन अगले वीडियो में मैं ज़रूर फुटेज की दिखाऊँगा। एंड लेट मी शो यू सम व्यू, अगर आप देख पाओगे तो या सो इसमें अभी बैलेंसिंग करना बाकी है। बैलेंस जब मैं करूँगा तो आपको और अच्छी तरीके से पता चले, क्योंकि इसमें ISO वगैरह सेट करना होगा, तभी ये क्वालिटी अच्छी होगी इसकी। सो आई फाउंड दिस कैमरा क्वाइट चीप एंड बजट फ्रेंडली कैमरा, और काफ़ी इजी हैंडलिंग कैमरा है ये। सो या वीडियो क्वालिटी चेक करने के बाद ही मैं इसे बता पाऊँगा कि ये शूट करने के लिए अच्छा है या फिर नहीं है। बाकी मुझे इस बजट के रेंज में ये कैमरा परफेक्ट लगा। बाकी वीडियो क्वालिटी तो कल देख ही लेंगे अगले वीडियो में इसकी। एंड सो या दैट इज़ फॉर दिस वीडियो, जो मैं आपको दिखाना चाहता था, क्योंकि मैंने आज ही लिया है, मुझे आज ही डिलीवरी हुआ है। दिल्ली में रहता हूँ तो कल मैंने ऑर्डर करा तो आज ही मेरे पास आ गया था ये। सो मैंने सोचा कि जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग कर दूँ और कल मैं फोटो शूट करके वीडियो अपलोड कर ही दूँगा। सो अब जल्दी से जल्दी वीडियोस मैं अपलोड करता रहूँगा, क्योंकि मेरा एक्सटर्नल ख़त्म हो चुका है, इंटरनल ख़त्म हो चुका है, एक्सटर्नल आने वाले हैं नेक्स्ट मंथ में, उसमें बिजी होना। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि मैं वीडियोस डालता रहूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है वीडियो शूट करने में, कैमरा से बातें करने में बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि मैं अपने एक्सप्रेशंस शेयर करता हूँ, अपने फीलिंग्स शेयर करता हूँ, जो मुझे कहना होता हूँ मैं विदाउट हेजिटेशन, विदाउट एनी फियर मैं एक्सप्रेस कर देता हूँ वो चीज़ें। सो या दैट इज़ इट। हैविंग सेड दैट, इट्स अ रैप फॉर दिस वीडियो। इफ़ यू लाइक द वीडियो दैन प्लीज़ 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 सब्सक्राइब माई बटन। चैनल पर नया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। एक लाल कलर का बटन है नीचे, सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस पर सब्सक्राइब करें जाके। बगल में बेल आइकन है, उसको दबाएं, ताकि हमारी नई से नई वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेंगी। और इंस्टाग्राम, फेसबुक, स्नैपचैट, व्हाटएवर सोशल मीडिया साइट्स, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। पुरानी वीडियोस नहीं देखी है तो आई बटन पे मैंने दे रखा है इस वीडियो को, आप देख सकते हैं उसको। एंड या डू गुड थिंग्स मैन, स्टे हेल्दी, स्टे फिट। थैंक यू।